उधर से मेरा नाम मोहम्मद वाजिद है और मैं सिटी फौलाबाद से बिलोंग करता हूँ। और लेवल 3 किट लेने के लिए SM लैब सर रहमान साहब के पास आया हूँ। और ये जुलाई बैच बैठा हुआ है और साथ में अपने एक स्मार्ट लाइफ फ़ोन लेके आया था जिसके दोनों स्पीकर वर्क नहीं कर रहे वाटर डैमेज की वजह से, तो सर को देते हैं। श्योर, अस्सलाम वालेकुम। सलाम जज़ाकल्लाह। जी रेडी हो जाओ ना। चलिए एग्जैक्ट करना है ऑडियो सेक्शन आज पढ़ लिया ना कि आप इसको रिपीट करोगे कल सुबह फिर 1 घंटा रिपीट होगा तो इंशाल्लाह समझ में क्या हो जाएगा। सही। ये तरतीब हमने इस तरह रखी है ना, एक मरतबा अक्सर सबक मुश्किल से समझ में आती है ना, एक मरतबा तो नहीं 2-3 मरतबा मैं पढ़ा रहता हूँ लेकिन फिर भी क्या होता है मुश्किल होता है डायग्राम वगैरह, तो इसलिए रात को आप मेहनत करते हो उसके बाद सुबह फिर से रिपीट होता है तो फिर अच्छे से समझ में आ जाता है। सही। अभी देखते हैं, ये एक फ़ोन है वाटर डैमेज की वजह से इनका कहना है कि क्या है, और ये स्पीकर दोनों काम नहीं कर रहे तो इसका मतलब ये हीटअप वगैरह हो चुका है और PM रिवालिया से चेंज, रिवालिया चेंज तो नहीं किया आपने? अच्छा PM भी काम नहीं किया तो इसमें अगर देखा जाए यहाँ पे रिंगर लगा है, ये देखो यहाँ पर भी सही, एक ऊपर भी रिंगर लगा है, यहाँ से इंटरनल ये क्या है कनेक्ट है। तो हम सबसे पहले ऑडियो को प्ले करेंगे, देखते हैं कि कोई साउंड वगैरह आ रहा है कि, यहाँ पे अपने ध्यान देना है। इधर हम आगे घेरले में नहीं जा सकते, किसी का पर्सनल मोबाइल हो डाटा हो पता नहीं चलता। यहाँ से हम ये देख रहे कोई भी साउंड कंट्रोल्स में जाए, इसको भी चेंज करें कोई भी साउंड। ठीक, सेटिंग से हम ये देख सकते हैं। हाँ वॉल्यूम जो है ना वॉल्यूम से भी देख सकते हैं, ये देख रहे हो ये फुल है कंट्रोल्स वाला और ये सारे क्या है। अभी शुरू से देखते हैं, सबसे पहले GR चेक करेंगे। तो इन जंपर्स को हटा के हम क्या करेंगे GR जंपर हटाएंगे क्योंकि जंपर लगे होंगे तो आपस में क्या देगा बीप देगा, क्योंकि इसके अंदर कॉइल लगा है और कॉइल हमेशा क्या देते हैं। अभी आप चेक करते हैं, GR कितना होना चाहिए और दोनों पे सेम होगा कि चेंज। इधर है 298, इधर भी क्या है, ये दोनों आपस में बीप देगा वैल्यू दे, और ये आपस में क्या देगा देखो। और इसको सप्लाई से भी चेक कर सकते हो, चक चक सा क्या कर लेगा, चेक किया कभी, देखते हैं। ये चूंकि 4 वोल्ट से ज्यादा बर्दाश्त कर सकता है ना, इसलिए हम चाहे कितना वोल्टेज इस पे, एक इधर रख लिया एक इधर रख, देख रहे हो ये कॉइल की वजह से साउंड क्या कर लेता है कर लेता है। सही। अच्छा अभी ये तो दोनों सही है, तो हम आगे चेक करेंगे। यहाँ से लाइनें जा रहे हैं ऊपर B2B और B2B से जाएंगे ऑडियो PM में, तो जाते हैं इसके डायग्राम में। मॉडल कौन सा स्मार्ट स्मार्ट 62 टेक्नो में स्मार्ट 9 HP। यस। यार फिर भी मॉडल कंफर्म कर लेंगे। X6532C, हाँ सही है यही है। अभी इसमें हम आएंगे हार्डवेयर सोल्यूशन, हार्डवेयर सोल्यूशन में माइक स्पीकर और अभी जो रिंगर के पॉइंट है ना उस पे क्या नाम लिखा होगा, कोड।
एस पी स्पीकर, ये माइक है, माइक में पॉजिटिव नेगेटिव और बायस, ये तो समझ में आ गया ना। बायस में कितने वोल्टेज, हाँ 1.8 से लेकर 3.0 तक, सही। और प्लस माइनस की समझ में आ गया। असल में ये नेगेटिव लाइन में इसकी क्या है, दो किस्म है ना, वो मैंने आपको पढ़ा दिया। यहाँ पे डेटा क्लॉक किसी और जगह पे जा रहे हैं, हमें क्या चाहिए, स्पीकर। स्पीकर तो है ही नहीं भाई, इधर है। हाँ हाँ, दोनों लगे हैं ना, ऊपर भी लगे और नीचे भी है। हाँ ये भी लगा। ये स्पीकर इन्होंने लिखा है कि ये क्या है, एयर के लिए। बहरहाल एक ये क्या है, स्मार्ट, ये पी है हो गया, वीपीएच, बाकी चीजें इन्होंने मार्क। हम आते हैं यहाँ पे भाई, ये तो कुछ भी नहीं हुआ। इनका ये डायग्राम हमारे लिए क्या है, फजूल है भाई। सही फजूल है कि नहीं, काम का है नहीं भाई, इधर क्या दिए। इनके हिसाब से तो अगर ये डाटा क्लॉक देखा जाए तो ऑडियो पीए कहाँ पे होगा, सब पीसीबी में, तो हम जाते हैं सब पीसीबी में। इनके हिसाब से तो फिर ऑडियो पीए नीचे होना चाहिए। यहाँ पे देखते हैं, ये लगा है, ये देखो, ये ऑडियो पीए है। इसमें से यहाँ से आउटलाइन हो रहा है, डाटा क्लॉक हो रहा है, वीपीएच आ रहा है, और इनेबल का लाइन इन्होंने यहाँ पे, इनपुट का लाइन है यहाँ से होगा, जिसका इनपुट होगा पावर, ये हो गया इनेबल। इनेबल इन्होंने मार्क किया कि नहीं, इनेबल भी मार्क। चले, अभी हम जाते हैं कहाँ पे, नीचे से स्टार्ट ले ले, ऊपर से। तो सबसे पहले इसका हम चेक करेंगे, इनपुट यहाँ से आ रहा है, ये कल का सबक हमारा है कि इसमें इनपुट का एक लाइन क्यों दिया गया है, ये सर्किट में चेंज करेंगे, सही। बहरहाल यहाँ पे अगर हम इनपुट का लाइन देखें ना, तो ये इसका इनपुट है, ये वाला, ये इनपुट है, ये इनपुट एक दिया है, और वो भी हैंड फ्री से दिया है, ये एक इनपुट है। तो इनपुट अगर हमने चेक करना है ना, तो हैंड फ्री का ये लाइन चेक करना पड़ेगा। इसमें लिखा है XMP3 आर, आर मतलब राइट। तो नीचे से अगर हम देख ले तो हमें सबसे पहले इस पे वीपीएच चेक करना पड़ेगा, वीपीएच यहाँ पे, सही, वीपीएच। उसके बाद हमें चेक करना पड़ेगा इस पे इनेबल, तो इनेबल इन्होंने यहाँ पे नहीं दिया है। बहरहाल ये चेक करके फिर आगे नेक्स्ट जाते हैं। वीपीएच सिर्फ बैटरी लगाने से मिलेगा, हाँ मिल जाएगा, क्योंकि प्राइमरी है। इधर बैटरी क्या कर लिया, देख रहे। अभी हमने चेक करना है वीपीएच, वीपीएच हमें मिलेगा इस कैप पे। सबसे पहले तो स्टार्ट इससे लेते हैं, ये दो कैप लगे हैं ना इधर, ये देख रहे हो क्या लिखे है, वीपीएच। ये दो कैप है, थोड़े से वाटर डैमेज भी नजर आ रहा है। वाटर डैमेज भी है, नजर आ रहा है। इसका इनका कहना ये है कि वाटर डैमेज ही है, ये देख रहे हो, ये वैसे पड़ा है। चलो इसको तो हम शुरू से तोड़ लेंगे, ये देखो बिल्कुल खत्म सा था। तो इधर हमने चेक करना है वीपीएच आ रहा है, 3 हमें देखो ये वीपीएच पूरा आ रहा है कि नहीं है, तो इसमें इसको हमें बैटरी के साथ देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम बैटरी के वोल्टेज चेक करेंगे, ये बैटरी की स्ट्रिप है, ये देखो इधर देखिए 3.6 आ रहा था, इधर भी क्या है 3 मतलब वीपीएच इसको पूरा, वीपीएच पूरा मेरे पास। अभी इस पे हमने चेक करना है इनेबल, इनेबल आ रहा है कि नहीं, और इनपुट भी देखेंगे, इनपुट फ्रिक्वेंसी आ रही है कि नहीं आ रहा है। इनपुट के लिए हैंड फ्री लगाएंगे, और इनेबल अगर हमने चेक करना है ना, इनेबल हम चेक करेंगे बिटमैप से।
देखते हैं इसका सब बोर्ड का बिटमैप है कि नहीं है। ये सब बोर्ड का बिटमैप, बिटमैप दो दिए हैं, एक मेन है और एक है सब। यहाँ से अगर हम देखें इनका क्या है, इनपुट लिख क्या है, इनेबल मार्क नहीं किया, ये वीपीएच हो गया, ये सीरियल डाटा सीरियल ब्लॉक, इनेबल इन्होंने मार्क नहीं किया। चले अभी मेन बोर्ड में जाते हैं। मेन बोर्ड में ये है, अगर यहाँ पे लिखा है तो यहाँ से हम देख सकते हैं, इधर इनेबल इनेबल, यहाँ पे भी इनेबल, यहाँ पे भी नहीं लिखा। तो अभी कैसे पता करेंगे कि भाई इनेबल कौन से पिन पे आ रहा है। हाँ हाँ, स्कीमेटिक्स है इसमें, नहीं है लेआउट स्कीमेटिक्स ही सही है। हाँ हाँ, किसी और मॉडल से देखेंगे। इधर इसके ऊपर अगर मॉडल देखा जाए, क्या लिखा है, हम्म, यहाँ पे कंफर्म कर लेंगे, FDTH लिखा है, इसके ऊपर तो नजर नहीं आएगा। FD ये उल्टा है ना, TH होगा। हाँ घुमा लेते हैं, अभी देखो FD TH आई है यार, FDTH। ये कह रहा है कि FDTH ये इतने मॉडल में यूज है, स्मार्ट 10 प्लस इन मॉडल में यूज है, लेकिन ये है कि किसी का भी क्या नहीं है, स्कीमेटिक्स नहीं है। हॉट 50i और स्मार्ट 10 प्लस देखते हैं। हमने यहाँ हॉट 50 और स्मार्ट 10, इधर हम आ गए इंक्रीज में, तो ये हो जाएगा हॉट 50i, ये और हो गया हॉट 50i। इसके बिटमैप में अगर हम देते हैं, अगर हाँ मीटर सनवा दिया है, तो अक्सर इसमें फिर क्या होता है, दिक्कत होता है। इसमें ऑडियो पे कैसे मालूम करेंगे, तो यहाँ पे हाँ क्या ये नहीं, ये वाला और से इनके हिसाब से यहाँ पे इनेबल है ही नहीं। सीरियल डाटा क्लॉक वीपीएच, ये इन्होंने लिखा है, क्या लिखा है, CN, ये OL लिखा है, ये भी OL। अगर इसको हटाएंगे OL OL OL, जो OL आ रहा है तो मतलब वो तो इनेबल का लाइन, मतलब इसमें ऑडियो पिया में इनेबल का लाइन इस्तेमाल ही सही है, सिंपल सी बात है, इनेबल का लाइन इस्तेमाल ही नहीं है। ये डाटा क्लॉक से क्या हो रहा है, कंट्रोल हो रहा है, ये डिजिटल में कन्वर्ट किया गया है। जब डिजिटल में कन्वर्ट हो गया तो इनेबल का लाइन क्या हो गया, मार्केट से आया। तो अभी हम देखेंगे कि इसका मसला है या मसला है कोडेक का, तो कैसे पता लगाएंगे। हाँ हैंड फ्री, हाँ वो लगा लेंगे, सही वो लगा के देखते हैं, इनपुट के लाइन पे लगाते हैं। इसका अगर हम इनपुट देख ले तो कनेक्ट है ये यहाँ से, सब बोर्ड इनपुट इसका कनेक्ट है यहाँ से, ये डायरेक्ट हैंड फ्री से भी कनेक्ट है, ये देख रहा हूँ। तो हैंड फ्री लगा के हम डायरेक्ट भी चेक कर सकते हैं, किसी के पास हैंड फ्री है, या यहाँ से हम एक जंपर लेंगे, ये इनपुट है, तो इधर एक जंपर लगा लेंगे, वो मेरे पास था ये वाला, ये कॉइल आपने नोट करना है वीपीएच के ऊपर, ये वाला जो है वीपीएच के ऊपर एक को ग्राउंड के साथ लगा लेंगे और दूसरे को, एक मैं यहाँ पे ग्राउंड के साथ लगा लेता हूँ।
कोई भी। और दूसरे को लगा लेंगे ये वाला था। और फिर जाके देखेंगे कि ऑडियो आ रहा है कि ये समझ में आ रहा है। ये जंपर हमने कहाँ पे लगा ले, एक इनपुट पे और एक, अभी देखते हैं इसको ऑन करके। मसला ये है कि दोनों काम नहीं कर रहे हैं रिंगर, एक एक टाइम पे तो दोनों आईसी खराब नहीं हो सकते। तो देखते हैं, ये ऑन हो रहा है ना, तब तक मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने जंपर कहाँ से लिया है। इसमें अगर देखा जाए ना, ये दोनों तो डाटा क्लॉक है, ये दोनों आउटपुट की लाइन है, देख रहे हो, ये वीपीएच है, तो ये दोनों आउटपुट के हो गए, ये डाटा क्लॉक के हो गए, तो बीच में कौन रह गया। इसी से हमने अंदाजा लगाया कि ये क्या है, इनपुट है। सही, इनपुट का ऐसे अंदाजा लगाया। अब में से सोच सकते हैं ना कि भाई ये इनपुट कैसे हमें पता चला। बहरहाल ये कल का सबक है, कल का सबक आप पढ़ोगे ना, इसमें हम यही चेंज करने वाले हैं। अभी जो आ गया एसपीडी वाला सर्किट जो हमने स्केप किया कि ये कल पढ़ेंगे। बहरहाल ये ऑन हो जाए, देखते हैं ये फोन अभी हो रहा है ऑन। जैसे ऑन हो जाए उसके बाद देखेंगे ऑन हो गया, तो इसको लगा लेते हैं कान में और चेक करते हैं। ये यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ ताकि आपको लोगों को नजर आ जाए। जकरिया के कान में लगाते हैं, जकरिया कान को नीचे करो इस तरह, तो ये ऊपर जाएगा नहीं। खुद लगा लो, जरा खींचना नहीं है। टंग टूंग टूंग उधर उधर सर हो हो रहा है। सच बताना है भाई। हो रहा है हाँ? रहे रिंगटोन लगा रहे हाँ, रिंगटोन लगा ले, आ रहे आ रहा है। यस हाँ, तो इसमें आ रहा है तो मतलब कोडे क्या है। ओके हाँ, इसके साथ देखते हैं, बिल्कुल स्लो है। वो slow है। तो वो आता है कि रोज नहीं नहीं सही है। हाँ, साउंड इसमें आ रहा है, अभी इसमें आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है कोडे। चलो इतना पता। अभी इसको बंद करके सैंपल सा हमने उठाना है, क्या चीज, हाँ ऑडियो। तो जाके देखते हैं कि भाई ऑडियो क्लियर हो, क्या मसला है, इससे पूछेंगे कि भाई आपको क्या मसला है। सर दोनों चेक करेंगे डीपी हाँ, दोनों चेक करेंगे। वैसे ये ट्रिक समझ गए। यस ये हमने एक यहाँ पे लगा लिया, अगर हैंड फ्री डायरेक्ट होता ना तो हम इधर हैंड फ्री लगा के भी चेक कर सकते थे। बहरहाल इसको हम हटाएंगे। इस ऑडियो भी का हमें नोट्स का तलाश करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो ये वाला है। हाँ, ये याद रखना ठीक। इसको हटा के जीआर लेंगे। वैसे कुछ पॉइंट इसके वाटर डैमेज अभी भी लग रहे हैं। ये वीपीएच देख रहा हूँ, इसको यहाँ पे रख लेते हैं। वैसे ये इसको मैं जूम करके आपको मजीद दिखाता हूँ। ये देख रहा हूँ, ये वाटर डैमेज है। हम्म, एक पॉइंट हट गया, तो अभी इसको रिबार करना पड़ेगा। ये देखो, अभी भी गंदगी पड़ी है इसके अंदर। लाजिम बात है, एक काम तो नहीं करेगा कि
अहमद दीवार देना बच्चे, इसको अच्छे से क्लीन करते हैं, साफ करते हैं। हमारा तो साफ करने का इसका इरादा नहीं था, लेकिन क्या हो गया, तो मेरे ख्याल में जरूरत नहीं होगा डिवाइड का। अभी पॉइंट की जीआर भी ले लेते हैं, इतना कर लिया, उठा लिया इसको, तो हो सकता है ये रिबारिंग के साथ हो जाए, लेकिन जीआर भी, क्योंकि नीचे हुई पेच अगर वाटर डैमेज है तो काम तो नहीं करेगा। और ये एक दूसरे के साथ डाटा क्लॉक के साथ टच होते हैं, तो एक अगर खराब हो गया ना तो दूसरे में भी मसला आएगा, कम्युनिकेशन मिस। अभी जीआर चेक करेंगे, इसी तरफ रख लेते हैं एक एक पॉइंट का जीआर। कनेक्टर के साथ हमने कनेक्ट किया, कनेक्ट ऊपर भी कनेक्ट है, कनेक्टर ऊपर कनेक्ट है। अभी यहाँ पे इसको रख के छोटा करके इन पॉइंट का जीआर लेंगे। ये तो आउटपुट है, आउटपुट पे अभी जीआर मिलेगा नहीं, क्योंकि ऐसे हटा दिए ना। इनपुट पे मिलेगा, हाँ इनपुट में अगर सीरीज में यहाँ पे कैप लगाओ तो मिलेगा। अच्छा, उसके बाद वीपीएच पे मिलेगा और डाटा क्लॉक पे देखते, सेम इसी तरीके से। तो देखो, ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ यहाँ से। ये दोनों आउटपुट की लाइनें हैं, एक ये वाला जीआर क्या है, दूसरा यहाँ पे जीआर, एक ये वाला है हमारे पास इनपुट, इधर भी ओएल है, तो इसकी क्या वजह है, हाँ सीरीज में क्या लगा है, कैप, कैप लगा है, ठीक है। ये देख रहा हूँ ये वाला, इसके वजह से। उसके बाद अगर हम देखें तो ये है डाटा, और इनकी जीआर सेम होना चाहिए। इधर ये भी क्या है, ऑयल, ब्लैक से चेक कर रहे हैं, हाँ ब्लैक है। उसके बाद ये वाला, चलो शुक्र है एक पे तो जीआर आ गया। उसके बाद वीपीएच पे, इस लाइन पे फिर भी जीआर। तो हम ये देखेंगे कि कौन सा लाइन है, ये है एसडी सीरत। इस लाइन में अगर देखा जाए यहाँ पे तो कोई कंपोनेंट नहीं है, सीधा कनेक्ट है। और यहाँ से होगा ऊपर, ऊपर देखते हैं, ये देख रहे हो इधर से नीचे जा रहा है ना, तो हम यहाँ भी जीआर चेक करेंगे। ये अगर चेक करें तो 1 2 3 5 नंबर, 5 नंबर लाइन अगर हम यहाँ पे चेक कर लें, एक दो तीन चार, इधर भी क्या है, इधर ऑयल, तो मतलब इससे नीचे का लाइन क्या है। आगे देखते हैं, ये है एस टी है, एस डी यहाँ पे पॉइंट दिया है, ये कलर है या, तो इस पॉइंट पे देखते हैं, इधर क्या है, ये पास वाला क्या है, इसी भी आगे देखते हैं, सीवीओ तक पहुंचाएगा मेरा। ये देख रहे हो, अभी आगे भी गए है ना उस साइड, देखते हैं अगर उधर कोई चांस मिले। हम्म, क्या है, हाँ दूसरा पेड़, तो जाके उस साइड पे देखते हैं रिवाल्व पे। ऊपर वाला पिया तो है ही नहीं, मार्केट से क्या है, बहरहाल कौन सा पॉइंट बनेगा, ये वाला, ये देख रहा हूँ। इधर अगर देख ले,
इसलिए तो ऊपर वाला भी काम नहीं कर रहा। कौन सा है, ऊपर या नीचे? यहाँ पे तो जी आ रहा है। सही है, चलो शुक्र है। यहाँ पे तो गया हुआ है ये वाला पॉइंट है ना। तो अभी इधर से हमने जंपर उठा के, हाँ टीपी पे देना है शोल्डर। हाँ हाँ, ये हो सकता है ये वाले एसी भी हमें लगाने पड़े ना। पहले बगैर एसी के ट्राई करते हैं। ये इससे ले लें, चलो पहले ट्राई करते हैं ना। आईसी भी लगाएंगे तो जंपर कोई टेंशन नहीं है, जंपर रहने देंगे यूं मास्क करके तब भी चला सकते हैं, लेकिन वो बाहर से कर लेंगे जब आईसी लगाएंगे ना। अगर दो रिंगर इसने चलाने हैं, लाजिम बात है। दूसरा भी क्या करना पड़ेगा, चला। एक तरह से चेक करते हैं इधर। यार 513 512 आपस में देखते हैं, तो मतलब सही है। नीचे देखेंगे जी आर आ रहा है कि, फिर उसके बाद आईसी लगाएंगे। जकरिया इसको पकड़े ताकि आईसी जल्दी से, हाँ बैठ जाओ इधर तक, इनको स्क्रीन की नज़र। इधर कौन सा पॉइंट था? हम्म, यार कंफर्म कर ले। यही है डाटा और नहीं, ये हमने दूसरे साइड, हाँ नीचे वाले साइड तो बिल्कुल सेम इसी तरीके से रख लेते हैं। इधर वो है, हाँ ऊपर है इधर नहीं है। इसलिए किसी ने इसमें ट्राई करके इधर ही थोड़ा तो देखते हैं। अभी यहाँ से कनेक्टर तक भी हमें चेक करना पड़ेगा। 5वां नंबर, 1 2 3 4 5, इधर से क्या है, और ये पास वाला इसके साथ भी दे रहा है, मतलब कनेक्टर पे ही रहना पड़ेगा। जब ये ऑनलाइन था 523, एक दूसरे के साथ चेक करते हैं। अभी देखेंगे आईसी लगा के कि काम हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आईसी का पॉइंट किस तरफ था, किसी को याद है? जैसे आईसी हो गए, रिवाल्व हो गया। अभी अगर आप ये सही लगाए ना तो इधर जीआर आ जाएगा, पहले जीआर नहीं था ना इधर। 200 200, अभी फिर से देखेंगे, थोड़ा सा वॉश करके। देखो हमने बोर्ड को समझना है ना, कि बोर्ड हमसे क्या चाह रहा है। एक मशीनरी थी, एक पहले चल रही थी, तो लाजिम बात है कि कोई खराबी आ गई है ना, उस खराबी को ढूंढ के हमने क्या करना है। अगर आप समझ के काम करोगे टाइम ज्यादा भी लगेगा ना, लेकिन आप बोर नहीं होंगे, क्योंकि वो चीज आप क्या कर रहे हो, समझ रहे हो। और अगर समझ में नहीं आ रहा है और जल्दी भी हो जाए ना, तो फिर भी ये बंदा कंफ्यूज होता है कि यार ये कैसे हो गया, कस्टमर कहीं वापस ना आ जाए। सही है, वो दिल मुतमईन नहीं होता ना अपने काम से। और जब दिल अपने काम से मुतमईन नहीं होता तो उस पैसे में बरकत भी नहीं होता। मतलब एक तुक्के से आपने क्या कर लिया। कुछ लोग होते हैं ना, फोन करते हैं तो फिर घंटे घंटे बाद दोबारा चेक करते हैं। सही है, एक ऐसे ना हो कि दोबारा क्या हो गया। हाँ हाँ, क्योंकि वो दिल मुतमईन है। अभी अगर इस जंपर से हो गया तो हम मुतमईन हो जाएंगे कि भाई क्या है,
और डाटा का लाइन मिस था और वो क्या हो गया, कनेक्ट हो गया तो तभी जाके काम हो गया। अभी देखते हैं फिर से, नहीं होगा तो इसे आगे ऊपर वाला पीएपी लगा लेंगे, क्योंकि दोनों का क्या होना है, कम्युनिकेशन। स्टार्ट टोन्स तो वो नहीं किया शायद, स्टार्टअप टोन्स बंद हो। अभी जाके सेटिंग से देखते हैं, यहाँ पे जो है सेटिंग, अजीब टच मिनट 6 जाने से तो तुम तो हुआ, लेकिन अभी देखते हैं कुछ रिंगटोन प्ले करके। इस माइक में भी सुनाई देते। चलो भाई, गाने सुन के अभी इंटरव्यू दो। अभी एक स्पीकर है, एक अभी ऑन नहीं है, सही है। इसी अगर उधर जंपर देंगे तो मसला बनेगा, उसमें रिसीव भी है ना, उसको रिपेयर करना पड़ेगा। जी प्यारे भाई, मजा आया यस सर। जी, माशाल्लाह बहुत प्यारा हो गया। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ओके, अल्लाह हाफिज़। नए फास्ट जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।